तो नमस्कार दोस्तों, आज मेरे पास आए हैं लगभग 3 डेड सेट टॉप बॉक्स। एक विजन 8007 का, एक पगारिया 6060 और एक सॉलिड 6363। ये सॉलिड 6363 वाले भाई है, ये शाहुल हमीद कदीर भाई साहब है, केरला से है। ये तलीकुलम और इडासेरी पोस्ट ऑफिस है इनका, डिस्ट है थिसरूर। और एक है रोशन कुमार साहनी भाई साहब, ये बिहार से है, किशनगंज डिस्ट्रिक्ट से। इन्होंने भेजा है पगारिया 6060। और एक ये जसवंत सिंह भाई साहब है, इन्होंने भेजा है विजन 8007 का डेड सेट टॉप बॉक्स। दोस्तों, अगर आपका भी कोई सा बॉक्स हो जिसमें आपने गलत सॉफ्टवेयर डाल दिया हो और चालू नहीं हो रहा हो, तो आप मेरे पास रिपेयरिंग के लिए भेज सकते हैं। अगर नहीं भेज पाए तो मेरे वीडियो आप रिपेयरिंग के देख सकते हैं, उसमें मैं रिपेयरिंग करना सिखाता हूं कि डेड सेट टॉप बॉक्स को कैसे रिपेयर किया जाता है। और अगर वीडियो देखने के बाद भी अगर आपसे रिपेयर ना हो कहीं पे भी, तो आप मेरे पास उसको भेज सकते हो। पोस्ट ऑफिस से सिर्फ 52 रुपये या 36 रुपये लगते हैं भेजने के। और पैकिंग करें तो इतनी अच्छे से पैकिंग करें कि बॉक्स नीचे गिरने पर भी टूटे ना। अच्छे से उसको बक्से में थर्माकोल वगैरह चिपका के भेजें ताकि बॉक्स में टूट फूट ना हो। अभी मैं इसको दुकान पे ले जाके, दोस्तों की दुकान पे ले जाके ये बॉक्सों को खोल लेता हूँ। और ये मैंने सब कुछ बॉक्स वगैरह खोल लिए, तीनों बॉक्स। इनके अंदर से कौन कौन से बॉक्स निकले आपको दिख रहे होंगे। ये पगारिया 6060, विजन 8007 और ये है सॉलिड का 6363 जो शाहुल भाई ने भेजा है केरल से। तो इन्होंने साथ में एक चिट्ठी भी हमको लिखी है और इसमें इन्होंने लिखा है, डियर रैना साहब, आई एम सेंडिंग डेड सॉलिड सेट टॉप बॉक्स for repair and return. This box was dead. Installing was software. इसमें इंस्टॉल कर रहे थे सॉफ्टवेयर, तो उनका बॉक्स डेड हो गया, ऐसा कुछ लिखा है इन्होंने। ये आप चिट्ठी पढ़ सकते हैं। और ये रोशन कुमार साहनी भाई साहब ने पगारिया 6060 का बॉक्स भेजा है किशनगंज बिहार से। ये इनका बॉक्स मैंने खोला था, पगारिया 6060। तो दोस्तों, अगर आपको भी बॉक्स अगर रिपेयर करवाना हो तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज भेजें, डायरेक्ट फ़ोन ना करें, मैं किसी के फ़ोन उठाऊंगा नहीं क्योंकि मेरे पास फ़ोन बहुत आते हैं। और ये विजन 8007 का बॉक्स जो है, ये जसवंत सिंह ओम प्रकाश भाई साहब ने भेजा है जालंधर से। तो दोस्तों, इनको कैसे रिपेयर करना है तो चलिए मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों जो है मैं रिपेयर करता हूँ, ये देख लो पहले इसकी इन सब की प्रॉब्लम क्या है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये है सॉलिड का बॉक्स, ये विजन 8007 का बॉक्स और एक है पगारिया 6060। तो इन प्रॉब्लम क्या है, चलिए पहले ये देख लेते हैं। इनमें दोस्तों गलत सॉफ्टवेयर हुआ है और इस कारण से डेड हो गया। मैं भी पीछे एडाप्टर लगा के बता देता हूँ कि बॉक्स चालू है कि बंद है। ये मैंने लगाया एडाप्टर और इसके आगे की लाइट देखो दोस्तों, सिर्फ लाल लाइट जल रही है और दूसरी कुछ भी नहीं जल रही है। आपको दिख रही होगी लाल लाइट, बिल्कुल बॉक्स चालू नहीं हो रहा है। भाई साहब ने इसमें शायद गलत सॉफ्टवेयर डाल दिया था जिसके कारण से सेट टॉप बॉक्स डेड हो चुका है। सिर्फ लाल लाइट है, आगे कुछ भी नहीं बढ़ रही है। तो इनसे रिपेयर नहीं हुआ तो इन्होंने मेरे पास भेजा है। और ये विजन 8007 के तो गलत सॉफ्टवेयर से डेड होने के बाद सीधे RS-232 से या चिप निकाल के ही होते, केबल वेबल से रिपेयर नहीं होते। और आपको बता दूँ, ये सॉलिड का, इसमें भी लाल लाइट जल रही है, बिल्कुल ये चालू नहीं हो रहा है। आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये भी एकदम डेड है, तो बिल्कुल ये चालू नहीं हो रहा है दोस्तों। और एक और बॉक्स है पगारिया 6060, ये भी दोस्तों डेड है। इसमें तो बिल्कुल डेड क्या है, बिल्कुल अटका हुआ है ऑन पे, ना आगे जा रहा है ना पीछे हो रहा है। तो दोस्तों, इन सारे सेट टॉप बॉक्सेस को कैसे रिपेयर करना है ये मैं बताऊंगा। और मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि सेट टॉप बॉक्सेस को कैसे रिपेयर किया जाता है जो डेड हो जाते हैं, जो हैंग पे अटक जाते हैं। देखो ये बूट पे अटका हुआ है, अभी आपको दिख रहा होगा, एकदम ऑन पे ही अटका हुआ है। ये ना आगे चैनल नंबर आ रहे हैं, ना कुछ भी नहीं आ रहा है इस पे। तो इनको रिपेयर करने के लिए क्या क्या साधन चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ।
ये वीडियो दोस्तों लंबा हो रहा है, लेकिन लंबा होना भी चाहिए क्योंकि पूरा डिटेल में अगर आपको देखना है तो वीडियो तो लंबा होगा। ये आपको एक USB कन्वर्टर बोलते हैं इसको, ये सीरियल 9 DB भी ऐसा कुछ बोलते हैं। तो एक तो ये चाहिए और ये 3 पिन सॉकेट चाहिए क्योंकि मैंने ये विजन 8007 के पीछे से निकाल लिया है। और उसके बाद चाहिए आपको ये फीमेल टू फीमेल RS-232 जो कि बनाई हुई होना चाहिए। दुकान से आप नई की नई लेके आ जाओगे और उससे सॉफ्टवेयर करोगे तो नहीं होगा दोस्तों। ये फीमेल टू फीमेल RS-232 को बनाने के लिए आपको 2 नंबर को 3 पे, 3 को 2 पे और 5 को 5 पे सोल्डिंग करना पड़ेगा। ठीक है, ये मैंने केबल वगैरह ऐसे बनाए हैं और इसका डिटेल में मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ, चाहे तो आप देख सकते हो। दुकान से आप नई की नहीं लाओगे तो उससे आपका सॉफ्टवेयर नहीं होगा, एक बात क्लियर बता दूं मैं। और चलिए पगारिया 60 में दिक्कत क्या है एक बार देख लो। ये मैंने इसको पीछे इजी कैप के थ्रू कंप्यूटर से अटैच कर दिया है, देख लो इजी कैप लगा हुआ। और ये एकदम रेड बॉक्स पे अटका हुआ है। ये भाई साहब ने शायद इस पे रेड बॉक्स का सॉफ्टवेयर कर दिया था, तो ये यहीं पे अटका हुआ है। तो इसको रिपेयर करने के लिए आपको इसको खोल लेना है दोस्तों, और खोलने के बाद ये 3 पिन सॉकेट यहाँ पे लगा देना है, इसे लग जाता है। और फिर इसमें लगा देना आपको फीमेल टू फीमेल RS-232, ये मैंने लगा दी। और उसके बाद इसको लगा देना है USB कन्वर्टर से, या इसको जो भी बोलते हैं, आप नेट पे सर्च कर लेना, दिख जाएगा इसको जो भी बोलते हैं। और उसके बाद दोस्तों ये सारी केबल मैंने लगा दी है। अभी आपको इसमें पीछे एडाप्टर नहीं लगाना है दोस्तों, जब सॉफ्टवेयर बोलेगा कि पावर दो तब लगाना है, पहले नहीं लगाना है। और इसका जो एक मुंह बचता है USB वाला, वो कंप्यूटर पे लगा देना है। और कंप्यूटर पे एक GX डाउनलोडर बूट नाम का सॉफ्टवेयर रहता है, इसको आपको खोल लेना। ये चाहे तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। और चिप टाइप में आपको हमेशा अदर सिलेक्ट करना है, बूट फाइल में सबसे लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, बाकी किसी को कुछ भी नहीं करना है, सीधे फाइल में जाना है। और जो भी इसमें आपको सॉफ्टवेयर डालना है जो कि इसके कंपेटेबल है, जो इस पर चढ़ सकता है वही, अदर दूसरा नहीं। वो सॉफ्टवेयर को आपको सिलेक्ट कर लेना है, स्टार्ट बटन दबाना। अब ये बोल रहा है कि प्लीज़ पावर ऑन और रीस्टार्ट द बोर्ड, या तो सेट टॉप बॉक्स को रीस्टार्ट करो या पावर दो। तो अब जाके आपको इसको पावर देना है, उससे पहले नहीं देना है, नहीं तो सॉफ्टवेयर नहीं होगा। ठीक है, ये मैं पीछे पावर देता हूँ और एक हाथ से मैं मोबाइल से रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ। तो जैसे ही पावर दोगे सेट टॉप बॉक्स में तो कोई लाइट नहीं जलेगी, लेकिन कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर अपडेटिंग चालू हो जाएगा, ये देख लो। और दोस्तों इस काम में ये थोड़ा सा टाइम लेता है, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ी देर स्टॉप कर देता हूँ। तो ये देख लो दोस्तों, लगभग 10 से 15 मिनट बाद कंप्लीटेड लिखा हुआ आ गया है, लेकिन अभी लाइट यहाँ से नहीं जलेगी। उनकी बूट कुछ नहीं लिखा होगा क्योंकि आपको एक बार सेट टॉप बॉक्स के पीछे का एडाप्टर निकाल के फिर से लगाना पड़ेगा, उसके बाद चालू होगा, डायरेक्ट नहीं होगा। तो ठीक है, ये मैंने निकाला और ये फिर से लगाया। अभी आगे की स्क्रीन की लाइट चालू हो गई है, ये देख लो बूट लिखा हुआ गया, चैनल नंबर भी आ जाएंगे लिखे हुए, ऑन भी हो जाएगा, ऑन और 001, यानी कि पगारिया 60 हमारा चालू हो चुका है दोस्तों सक्सेसफुली। और अब बारी आती है दूसरे सेट टॉप बॉक्स को रिपेयर करने की। तो हम बाकी के दूसरे सेट टॉप बॉक्सेस को दोस्तों रिपेयर करते हैं। बाकी देख लो पगारिया 60 तो चालू हो चुका है। और ये है विजन 8007 दोस्तों। मुझे मालूम है कि ये केबल से रिपेयर नहीं होगा, लेकिन बहुत से लोग बोलते हैं कि ये RS-232 से क्यों नहीं होता है, कुछ वीडियो में आप करके बताते हो, कुछ में नहीं। तो दोस्तों विजन 8009 रिपेयर हो जाता है केबल से, 8007 नहीं होता। और एक पुराना आता था क्लेन करके, पुराना जिसमें चिपसेट होगा विजन 8007 में, तो वो भी केबल से हो जाएगा दोस्तों। तो फिलहाल मैं आपकी फरमाइश पे मैं बता देता हूँ कि ये केबल से रिपेयर क्यों नहीं होता है। ये मैंने टूल बॉक्स खोल लिया है और सन प्लस लोडर 1.5.0.8 खोल लेता हूँ मैं यहाँ से, और बताऊँगा दोस्तों कि ये RS-232 से क्यों नहीं होता है। मैं हर बार क्यों इसके अंदर की चिप IC निकाल के प्रोग्रामर से करता हूँ। ये 3rd नंबर UARTISP पे क्लिक करना है आपको। और उसके बाद दोस्तों पोर्ट ऑटोमेटिक ले लेता है ये, DRD टाइप में 2 सिलेक्ट करना है आपको हमेशा, बाकी किसी को कुछ नहीं करना है। और सिलेक्ट रोम फाइल में जाके इसका सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करना है आपको, जो डालना है वो।
तो मैं ये वाला सॉफ्टवेयर सिलेक्ट कर लेता हूँ और स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ। अब ये बोलेगा प्लीज टर्न ऑन पावर। तो अभी आपको इसका पावर ऑन कर देना है। ये मैंने पावर ऑन कर दिया, देखो, और सॉफ्टवेयर अपडेट चालू हो जाता है, लेकिन इसमें लिखा हुआ गया नो सच स्टैम्प आईडी। ये देखो नो सच स्टैम्प आईडी आ जाता है, इसलिए मैं केबल से नहीं करता हूँ इसको, ये यहीं पर अटक जाता। अभी जो लोडर के वर्जन है मैं सभी दूसरे लगा के भी देख लेता हूँ। अभी मैं 1.5.1 वाला यूज़ करता हूँ, सन प्लस लोडर। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इससे भी करके देख लेता हूँ दोस्तों। और ये 3rd नंबर पे क्लिक करना है, क्यूटी स्टार ट्रिप जो भी लिखा है DID2 सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट रोम फाइल में जाके इसका सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करना है और ये सिलेक्ट कर लिया मैंने। और स्टार्ट पे क्लिक किया तो ये देख लो कनेक्शन फेल, ये वो मतलब हो ही नहीं रहा है। मतलब कि ये बॉक्स जो है केबल से रिपेयर नहीं हो सकता है। इस बॉक्स को अगर रिपेयर करना है, चालू करना है, तो ये USB प्रोग्रामर जो है इसी से रिपेयर होगा। इसीलिए मैं दोस्तों केबल से नहीं करता हूँ ये विजन वाले बॉक्सेस को। आपको दिख रहा है मैं हर बार इससे क्यों रिपेयर करता हूँ। चलिए मैं एक और बार नया वाला जो 1506 TV वाला है उससे भी ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन ये 8 नंबर पे जाके अटक जाता है, यहाँ से आगे नहीं बढ़ता है। चाहे 1-2 घंटे वेट भी मैंने करके देख लिया दोस्तों, 2 घंटे तक वेट किया मैंने, लेकिन नहीं हुआ ये विजन 8007। तो अभी मैं करता हूँ ये सॉलिड के 63 को रिपेयर। और इसमें दोस्तों अंदर से तो जला हुआ है, देख लो, आपको दिख रहा होगा ये जला हुआ। मैं गोल घेरे में दोस्तों, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि सॉफ्टवेयर की दिक्कत होगी। तो मैं इसको ये जहाँ से ये चिप IC जो इसकी है यहाँ से निकाल के इस पर सॉफ्टवेयर करके देख लेता हूँ USB प्रोग्रामर के थ्रू। और जो ये बॉक्स है विजन 8007, ये भी दोस्तों चिप IC निकाल के ही होगा, क्योंकि केबल से रिपेयर नहीं हो रहा है। तो यहाँ से इस चिप IC को निकालना है और निकाल के सॉफ्टवेयर करने के बाद वापस वैसा ही सोल्डिंग करना है, क्योंकि इसमें गोल गोल डॉट जैसा निशान है, वो 1 नंबर का पॉइंट होता है। तो दोस्तों उसको वापस से वैसा ही सोल्डिंग करना है निकालने के बाद। तो फिलहाल में ये निकालने की प्रोसेस चल रही है। सॉलिड 63 की तो चिप IC निकाल लिया दोस्तों मैंने, और ये से तो जला हुआ आपको दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी मैंने सोचा चलो यहाँ दिक्कत हो सकती है, इसलिए एक बार सॉफ्टवेयर करके देख लेता हूँ मैं आपके सामने। ये लगाता हूँ कंप्यूटर में, और लगाते से ही सबसे पहले आपको 4 MB सिलेक्ट करना है। सबसे पहले तो ये 1.4 वर्जन वाला खोलना है प्रोग्रामर का सॉफ्टवेयर, और 4 MB हमेशा सिलेक्ट करना है और डिटेक्ट पे क्लिक करना है। चिप नंबर आ गया। अभी आप चाहे तो रीड कर सकते हो पहले, लेकिन मैं जो करूँगा सबसे पहले इरेज कर दूंगा। इरेज के बाद आपको ब्लैंक करना बहुत ज़रूरी है। इरेज हो गई और ब्लैंक भी हो गई है। अभी आपको जाना ओपन में और इसका सॉफ्टवेयर आपको कर लेना है। इसका जो भी आता है सॉफ्टवेयर, ये GX 6605 S/all.bin वाला करता हूँ मैं ओरिजिनल, और राइट पे क्लिक करना है। और एक बार जब दोस्तों राइट कंप्लीट हो जाए 100%, तो आपको उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है और अपनी चिप निकाल लेना है कंप्यूटर में से। इस बात का ध्यान रहे दोस्तों। ये कंप्लीट हो चुका है सॉफ्टवेयर। अब मैं वेरीफाई पे क्लिक कर देता हूँ। वेरीफाई जब कंप्लीट हो जाएगा तो स्क्रीन पे लिखा हुआ भी आ जाएगा कि वेरीफाई हो चुका है। मिस्टर कज़मी ऐसा कुछ लिखा हुआ आता है, क्योंकि शायद ये उन्होंने इसको डेवलप किया होगा। और बाकी दोस्तों सॉफ्टवेयर जब उसमें कंप्लीट हो जाए तो आपको यहाँ पर वापस इसकी चिप IC जो है सोल्डिंग कर देना है। और ये देख लो चिप एंड बफर आर सेम, यानी कि वेरीफाई हो चुका है। अभी जो है इसकी जो ये 4 MB की चिप IC है, वापस से यहाँ पे सोल्डिंग कर देना है आपको। दोस्तों मुझे तो मालूम है ये बॉक्स जला हुआ है, लेकिन अगर आपको सॉफ्टवेयर करना है डेड बॉक्स में तो ऐसे ही करना पड़ेगा। इसमें तो जो इंटरनल फॉल्ट है, ये मैंने वीडियो पहले रिकॉर्ड कर लिया था और अभी वॉइस बाद में डाल रहा हूँ, इसलिए मैं ये सब कुछ डिटेल में बता रहा हूँ। मैं देखो ये यहाँ से जला हुआ है, लेकिन ये बॉक्स, ये सेट टॉप बॉक्स जिस भाई साहब ने भेजा है वो भी ये वीडियो देख रहे होंगे, इसलिए कम से कम उनको तो संतुष्टि हो जाएगी
ये मुझे उन्होंने बॉक्स रिपेयरिंग के लिए भेजा था केरला से दूर मध्य प्रदेश में। और मैं वो ये सोचेंगे कि कम से कम मैंने ट्राई तो किया। देखो यहाँ से जला हुआ है। जो हथकंडे मुझे आता है, जितना मेरे को आता है दोस्तों मैं कर रहा हूँ, लेकिन बॉक्स ही अंदर से जला हुआ है तो ये चालू भी कैसे होगा। तो फिलहाल में दोस्तों ये बाकी मैंने विजन 8007 को भी सेम इसी प्रोसेस से रिपेयर किया है। देख लो बॉक्स चालू हो गया है। इसकी आईसी निकाली, प्रोग्रामर में डाली, कंप्यूटर में डाला और इसका जो सॉफ्टवेयर आता है विजन 8007 का 1506 टीवी वाला, वो मैंने कर दिया और बॉक्स जो है चालू हो गया है। और ये पंजाब वाले भाई साहब का है, जसवंत सिंह भाई साहब का, उन्होंने भेजा था रिपेयरिंग के लिए। तो फिलहाल में 2 बॉक्स रिपेयर हो चुके हैं, लेकिन ये सॉलिड का बॉक्स अंदर से ही जला हुआ है दोस्तों, तो ये तो नहीं हुआ बॉक्स। तो मैं इनके सेट टॉप बॉक्सेस को पैक कर देता हूँ। ये देखो मैंने पैक कर दिया है। रोशन कुमार साहनी भाई साहब है, किशनगंज बिहार डिस्ट्रिक्ट से। इनका सेट टॉप बॉक्स मैंने पैक कर दिया रिपेयर करके। और जसवंत सिंह भाई साहब का भी सेट टॉप बॉक्स मैंने रिपेयर करके पैक कर दिया है दोस्तों। अगर आपका भी कोई सा डेड सेट टॉप बॉक्स है तो मुझे या तो डायरेक्ट भेज दे एड्रेस वगैरह चिपका के, आपका खुद का एड्रेस भी चिपकाए, लेकिन फ़ोन ना करें यार दोस्तों। या तो व्हाट्सएप पर मैसेज करें, फ़ोन बिल्कुल ना करें। मैं परेशान हो जाता हूँ, इतने कॉल अटेंड में करता नहीं हूँ किसी के। और मैं सेट टॉप बॉक्स वापस देने के लिए आया हूँ पोस्ट ऑफिस में। टोटल 3 पार्सल है। एक गुजरात भी जा रहा है कुछ मेरा सामान, ये जसवंत सिंह भाई साहब का पार्सल और ये रोशन भाई साहब का। और दोस्तों मुझे स्लिप तत्काल नहीं मिलती, अगले दिन ये बड़े पोस्ट ऑफिस से स्लिप लेके आएंगे ट्रैकिंग नंबर वाली सामान भेजने की। और ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी और नए दिन किसी और वीडियो के साथ।